स्वागत है सभी लोगों का। आज हमारे पास में ये ब्लूटूथ आया हुआ है, काफ़ी रस्टी सा है, मैला सा, और इसमें चार्जिंग सॉकेट नहीं है। तो आइए इसको खोलकर चेक करते हैं। और इसका हॉर्न भी है, यहाँ से ये फट चुका है, वो भी रिपेयर करेंगे साथ में। चार स्क्रू लगे हैं, वो निकालने होंगे। स्क्रू निकाल दिया, कुछ इस तरह से है। सॉकेट का ये नीचे टर्मिनल जो सब है वो कंडीशन इसका अच्छा है, तो सॉकेट लग जाएगा इसमें। ये रहा ब्लूटूथ पूरा खुला हुआ। इसको अच्छे से धोया, साफ सर्विस किया, और इसका हॉर्न जो ख़राब था उसको ग्लू लगाया, सुखाया। आइए अब इसको पैक करते हैं। पीसीबी जो था उसमें सॉकेट लगा दिया, बाकी सब कंडीशन सही है। इसको सर्विस भी किया, तो ये सॉकेट हमारा लग चुका है अच्छी तरह से। बाकी सब क्लीन किया। अब ऐसे ही अब बाहर चेक करते हैं, तो ये ऑन नहीं हुआ। चार्जिंग तो हो रहा है। अब इसको ऑन करके देखते हैं। बस इतना ही। मैंने चार्ज किया था, लेकिन ये बैटरी चार्ज नहीं हुआ, तो इसके हिसाब से ये बैटरी नया डालना होगा। तो नया बैटरी ले लेता हूँ। नया बैटरी जो है वो 2000 mAh का रहने वाला है, तो इसको सोल्डर कर देता हूँ। थोड़ा सा फ्लक्स लेंगे दोनों साइड। बैटरी सोल्डर करने से पहले स्क्रैच कर लेना ज़रूरी है, नहीं तो सोल्डर नहीं होगा। सबसे पहले पीछे का हॉर्न सेट करते हैं। हॉर्न का तो हो गया, अब इसका फ्रंट है उसका देखेंगे। अब फ्रंट का देखेंगे। यहाँ से कुछ इस तरह से इसमें स्क्रू लगेंगे 2। अब इसके ऊपर ये लगेगा। इसमें 4 साइड ये स्टड दिया हुआ है, तो 4 साइड से ऐसे देख के लगाना है। यहाँ पर भी 1 2 3 4 है, ऐसे इस तरह से लगाना है। देखिए ये हो गया। अब स्पीकर ये हो चुका है कंप्लीट। Welcome to Landmark Music. Bluetooth mode. Thanks for watching.